Very good morning, 8th class. How are you, children? How are your studies going on? Going through your lessons regularly? पढ़ाई कर रहे हो बच्चों? Very good. हाँ, अपने videos, कहीं कोई difficulty हो, बार बार सुनो lesson, आपको समझ में आ जाएगा. And still, if you have difficulty, any query, you can WhatsApp me. Okay? So, we were doing the lesson, Fundamental Rights and Duties. And up till now, we have read about the various fundamental rights. 7 fundamental rights given to us. Right to equality, right to freedom, right against exploitation, right to freedom of religion, educational and cultural right, right to constitutional remedies, and the last right that is specially for you children, that is right to education. इनकी importance भी हमने समझी थी कल chapter में. And now we will start with another important feature of our constitution, that are fundamental duties. अधिकार तो समझ लिए बच्चों, है ना, हमें क्या क्या अधिकार हैं. और हम सब बढ़कर बात भी करते हैं, this is our right, this is our right. But don't forget, rights are of no use if we don't have duties. क्योंकि एक का right, दूसरे की duty. उसका right, आपकी duty. So it's very important to understand what are our fundamental duties. और ये भी हमें हमारे constitution ने दी हैं. And we need to perform these duties. तो ध्यान से सुनना, rights तो सुने, क्या कर सकते हैं? लेकिन duties समझनी भी बहुत important है. So let's understand what are our various fundamental duties. In the present age of democracy, there is always a tendency to put all the emphasis on the rights. है ना, democracy में सब लोग अपने अधिकारों की बात तो बहुत करते हैं, and to forget that rights imply duties. लेकिन ये भूल जाते हैं कि rights के साथ duties भी आती हैं. ये बहुत important हैं. Rights and duties go side by side. Every right carries with it a duty. हर right से एक duty जुड़ी हुई है. If one has the right to follow one's own religion, it is one's duty to allow others to follow their own. If we are free to follow our religion, तो ये हमारी duty बनती है ना कि हम दूसरे को भी उसका religion follow करने दें, क्योंकि वो उसका अधिकार है. Rights and duties are equally important. That is why our constitution had laid down certain duties for the citizens along with their rights. तो हमारे constitution में these duties are written down. Our constitution lays down that it shall be the duty of every citizen. So now we are going to read one by one what are our duties. तो rights जैसे अच्छे से समझे थे, it's very important to understand our duties also. So let's see one by one. To abide by the constitution, to follow, abide का मतलब follow करना, जो constitution में लिखा है हम उसे sincerely follow करेंगे. And respect its ideals and institutions. बहुत important है democracy में अपने constitution को respect करना. The national flag, वो तो हम करते हैं, and the national anthem. कई बार मैंने क्लास में देखा है स्टूडेंट्स डोंट स्टैंड इन अटेंशन ड्यूरिंग नेशनल एंथम. दैट्स वेरी बैड चिल्ड्रन. इट्स आ फंडामेंटल ड्यूटी टू स्टैंड इन अटेंशन. जो रूल्स जुड़े हुए हैं उन्हें फॉलो करना. आफ्टर ऑल दैट इज़ नॉट रिस्पेक्ट फॉर योर टीचर और स्कूल. हम नहीं करवा रहे हैं ज़बरदस्ती. इट्स एज अ इंडियन सिटीजन योर ड्यूटी टू रिस्पेक्ट योर नेशनल एंथम. To cherish and follow the noble ideals which inspired our national struggle for freedom. जिन ideals, जिन आदर्शों पर हमारा freedom movement लड़ा गया था, freedom fighters हमारे, जिन्होंने जो ideals लेकर freedom movement लड़ा था, हम उन्हें follow करें, है ना? Non-violence, boycott, और भी बहुत सारी चीज़ें थी, fighting for the country, ये सब चीज़ें थी जिन्होंने हमारे फ्रीडम मूवमेंट को इंस्पायर करा. तो हम उन आइडियल्स को फॉलो करें. थर्ड, टू अपहोल्ड एंड प्रोटेक्ट द सोवरेनिटी, यूनिटी एंड इंटेग्रिटी ऑफ इंडिया. टू अपहोल्ड एंड प्रोटेक्ट का मतलब होता है उसकी देखभाल करना. वी शुड रिस्पेक्ट द फ्रीडम. जान दे दें इसके लिए, दैट इज सोवरेनिटी.
प्रोटेक्ट द सोवरेनिटी, यूनिटी एंड इंटेग्रिटी. इंडिया को एक बनाकर रखना है. हमारी पूरी कोशिश होनी चाहिए कि हम इंडिया के खिलाफ कुछ ना होने दें, इंडिया का डिवीजन ना होने दें, कोई खतरा इंडिया पर ना आने दें. टू डिफेंड द कंट्री, आ गई ना नेक्स्ट ड्यूटी, अपनी जान भी देनी पड़े. देखा हमारे सोल्जर्स, एवरी डे वी हेयर अबाउट आर वेरियस सोल्जर्स गिविंग देयर लाइव्स फॉर द कंट्री. तो दिस इज, और ये सिर्फ सोल्जर्स आर्मी की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है बच्चों, इट्स द ड्यूटी ऑफ एवरी इंडियन सिटीजन टू डिफेंड द कंट्री एंड रेंडर नेशनल सर्विस व्हेन कॉल्ड अपॉन टू डू सो. और अपने देश की सेवा के लिए हमेशा तैयार रहें. नेक्स्ट ड्यूटी, टू प्रमोट हार्मनी एंड द स्पिरिट ऑफ कॉमन ब्रदरहुड अमंगस्ट ऑल द पीपल ऑफ इंडिया. सब मिलजुल कर प्यार से रहें, भाईचारा बढ़ाएं, लड़े ना आपस में, है ना. और क्या होनी चाहिए, अमंग ऑल द पीपल ऑफ इंडिया ट्रांसेंडिंग. सब भूल जाओ इसको कि हम कौन से रिलीजन के हैं, कौन सी लैंग्वेज बोलते हैं, कौन से रीजन में रहते हैं, कौन से सेक्ट के हैं. इन सारी डाइवर्सिटीज़ को भुलाकर वी शुड बिलीव इन ब्रदरहुड ऑफ ऑल. वी आर ऑल इंडियंस, ये याद रखना है. हिंदू हैं, मुस्लिम हैं, अपर कास्ट हैं, लोअर कास्ट हैं, महाराष्ट्र के हैं, राजस्थान के हैं, हाँ तमिलनाडु के हैं, सब भूल जाना है. सिर्फ क्या याद रखना है, वी आर ऑल इंडियंस एंड वी बिलीव इन ब्रदरहुड. टू रिनाउंस प्रैक्टिसेस डेरोगेटरी टू द डिग्निटी ऑफ विमेन. और विमेन की इज्जत के खिलाफ अगर कोई प्रैक्टिस होती है इंडिया में तो हमें उसे ख़त्म करना है. हाँ, द ऑनर ऑफ विमेन और डिग्निटी ऑफ विमेन शुड बी अपहोल्डेड. उसके खिलाफ अगर कुछ होता है तो हमें उसके खिलाफ मिलकर आवाज़ उठानी है. द नेक्स्ट ड्यूटी इज टू वैल्यू एंड प्रिजर्व द रिच हेरिटेज ऑफ अ कॉम्पोजिट कल्चर. जो हमारा मिक्स्ड कल्चर है जिसमें बहुत सारी लैंग्वेजेस, बहुत सारी कास्ट, कम्युनिटी, रिलीजन, है ना, सारी संस्कृति मिली हुई है इंडियन कल्चर में, हमें उसको प्रिजर्व, बचाकर रखना है, उसकी वैल्यू करनी है. सिर्फ इंडियन कल्चर इज अ मिक्स्ड कल्चर और हमें उसको प्रोटेक्ट करना है. नेक्स्ट ड्यूटी टू प्रोटेक्ट एंड इम्प्रूव द नेशनल एनवायरनमेंट. हमें हमारे नेचुरल एनवायरनमेंट को भी, नेशनल एनवायरनमेंट को भी प्रोटेक्ट करना है, विच इंक्लूड्स फॉरेस्ट, लेक, रिवर्स एंड वाइल्ड लाइफ एंड हैव कंपैशन फॉर लिविंग क्रीचर्स. वी डोंट ओनली नीड टू प्रोटेक्ट ह्यूमन बींग्स बट वी शुड ऑल्सो हैव कंपैशन, फीलिंग ऑफ लव, फीलिंग ऑफ काइंडनेस टूवर्ड्स एनिमल एंड प्लांट लाइफ. वी नीड टू सेव आर एनवायरमेंट ऑल्सो, दिस इज ऑल्सो आर ड्यूटी. टू डेवलप द साइंटिफिक टेम्पर, साइंटिफिकली सोचना है ना. साइंस क्या कहती है, देर इज रीजन बिहाइंड एवरी हैपनिंग. सो वी नीड टू हैव दैट साइंटिफिक टेम्पर. अंधविश्वास नहीं करना है, अंधविश्वासों को नहीं मानना है, लेकिन हमें साइंटिफिकली चीज़ों को देखना है. ह्यूमैनिज्म, मानवता में ह्यूमन बीइंग को रिस्पेक्ट करना है एंड द स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी एंड रिफॉर्म. साइंटिफिक टेम्पर डेवलप करना है. टू सेफगार्ड, टू प्रोटेक्ट पब्लिक प्रॉपर्टी, बहुत इम्पॉर्टेंट चीज़ है ना. अभी आप देखा करो टीवी पर कुछ भी होता है और सबसे पहले पब्लिक प्रॉपर्टी को नुकसान पहुंचाया जाता है. बसेस को तोड़ा जाता है और दुकानों में, मार्केट में हल्ला किया जाता है, गाड़ियाँ जलाई जा रही है. आफ्टर ऑल ये सब चीज़ें हमारे पैसे से ही तो बनी है. सो वी नीड टू प्रोटेक्ट पब्लिक प्रॉपर्टी एंड टू एब्जर्व वायलेंस. दूर रहना है, वायलेंस से दूर रहना है. टू स्ट्राइव टूवर्ड्स एक्सेलेंस इन ऑल स्पेयर्स. वी नीड टू बिकम एक्सेलेंट इन ऑल स्पेयर्स, दैट वी हैव टू डू. हमें बेस्ट बनने की कोशिश करनी है. टू स्ट्राइव टूवर्ड्स एक्सेलेंस इन ऑल स्पेयर्स ऑफ इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव एक्टिविटी. एज इंडिविजुअल, एज अ सेपरेट ह्यूमन बीइंग भी हमें एक्सेलेंस करनी है और सबको मिलकर भी काम करना है. दोनों तरह से, इंडिविजुअल डेवलपमेंट भी हो और सबका डेवलपमेंट, इस तरफ ध्यान देना है. सो दैट द नेशन कॉन्स्टेंटली राइजेज टू हायर लेवल्स, सो दैट इंडिया कैन डेवलप.
ऑफ एंडेवर एंड अचीवमेंट. हमारा इंडिया बहुत डेवलप करे तो खुद को भी डेवलप करना है और सबके साथ मिलकर भी हमें अपना बेस्ट देना है. एंड लास्ट ड्यूटी, पेरेंट्स गार्जियंस टू मेक श्योर दैट देयर चिल्ड्रेन फ्रॉम 6 to 14 ईयर्स गेट इनफ अपॉर्चुनिटीज फॉर एजुकेशन. तो ये आपकी नहीं, हमारी ड्यूटी है एज पेरेंट्स, एज टीचर्स. दिस इज आवर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू सी दैट एवरी चाइल्ड फ्रॉम द एज ऑफ 6 to 14 ईयर्स गेट्स बेस्ट ऑफ एजुकेशन. और वो सिर्फ एजुकेशन ही ले उस दौरान, उसे और कोई काम ना करना पड़े. तो दिस इज अ स्पेशल ड्यूटी ऑफ द पेरेंट्स, गार्जियंस एंड ऑफकोर्स वी एज टीचर्स ऑल्सो. सो चिल्ड्रेन, दीज आर आर 10 फंडामेंटल ड्यूटीज, है ना, 11 हो गई, 10-11 फंडामेंटल ड्यूटीज. लास्ट ड्यूटी, लास्ट हमारे फंडामेंटल राइट से जुड़ी हुई है, राइट टू एजुकेशन. सो दीज आर जो हमें एज इंडियन सिटीजन, आप ये नहीं कह सकते कि अरे हम तो बच्चे हैं, नहीं, ये ड्यूटीज बच्चों की भी है. टू रिस्पेक्ट नेशनल एंथम जरूर थोड़ा बड़े ही करें, इवन अ चिल्ड्रेन हैज टू डू दैट, आपको पता होना चाहिए. टू प्रोटेक्ट अ वाइल्ड लाइफ, एनिमल्स, प्लांट्स, एनवायरमेंट, ये सब भी तो हम, है ना, हर बच्चा ये कर सकता है. आपकी एज के अकॉर्डिंग आप जो कर सकते हो वो करो, और बड़ों को जो करना है वो तो ये सारी ड्यूटीज हैं ही. नाउ वील डू एन इवेल्युएशन ऑफ दीज ड्यूटीज, ये कितनी इम्पॉर्टेंट हैं, कैसे फॉलो हो रही हैं, दैट वी आर गोइंग टू रीड. द अबव ड्यूटीज कंटेंड इन पार्ट 4A, कहाँ लिखी हुई हैं ये, पार्ट 4A ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. दीज ड्यूटीज आर रिटन देयर. एज साइटेड अबव, मियरली डिफाइन वॉट द स्टेट एक्सपेक्ट्स फ्रॉम द सिटीजन इन रिटर्न ऑफ द राइट्स एम्बॉडीड इन पार्ट 3 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. देखो, कॉन्स्टिट्यूशन हैज़ गिवन अस सो मैनी राइट्स, और हमें वो राइट्स देना किसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, गवर्नमेंट की. ये गवर्नमेंट देखेगी कि हमें हमारे अधिकार कोई छीने ना. तो जब गवर्नमेंट हमसे एक्सपेक्ट कर रही है कि हमें अपने अधिकार दे रही है, तो बदले में गवर्नमेंट हमसे क्या एक्सपेक्ट करती है, कि हम अपनी ड्यूटीज़ पूरी करें. जैसे शुरू में ही मैंने कहा बच्चों, मेरा अधिकार आपकी ड्यूटी और आपका अधिकार मेरी ड्यूटी, ये तो गिव एंड टेक वाली बात है. इसलिए ये गवर्नमेंट एक्सपेक्ट करती है कि अगर वो हमारे राइट्स को प्रोटेक्ट कर रही है तो बदले में हम ये ड्यूटीज़ परफॉर्म करें. हाउएवर, सम क्रिटिक्स डाउट वेदर द इंक्लूजन ऑफ दीज ड्यूटीज वुड सर्व एनी यूजफुल पर्पस और नॉट. लेकिन कुछ लोगों को ऐसा लगता है बच्चों कि ये ड्यूटीज़ जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखी गई हैं, ये सही है भी या नहीं, ये किसी पर्पस को सॉल्व कर रही हैं या सिर्फ ऐसे ही लिखी गई हैं. अब देखो, क्यों है ये डाउट उनके मन में, बिकॉज सम ऑफ द ड्यूटीज़ हैव नॉट बीन क्लियरली वर्डेड. कुछ ड्यूटीज़ को, ये जो हमने ऊपर पढ़े ना बच्चों पॉइंट्स, दीज आर एज दे आर रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन, ये वही लैंग्वेज है जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है. तो कुछ लोगों को ऐसा लगता है कि इनमें से कुछ ड्यूटीज़ को सही तरीके से एक्सप्लेन नहीं किया गया है. वर्ड्स लाइक साइंटिफिक टेम्पर एंड ह्यूमैनिज्म कैन बी वेरियसली इंटरप्रेटेड. इनका मतलब हर आदमी अपने हिसाब से निकाल सकता है. देखो, मैंने अपने आप हिसाब से आपको क्या मीनिंग बताया साइंटिफिक टेम्पर का, कि हमें साइंटिफिकली हर चीज़ को देखना चाहिए, अंधविश्वास नहीं करना चाहिए, है ना, ईवल्स फॉलो नहीं करने चाहिए. अब कोई और इसका और मतलब भी निकाल सकता है. तो ये वर्ड्स क्लियरली एक्सप्लेन्ड नहीं है, ऐसा क्रिटिक्स को लगता है. ठीक, दूसरा कारण क्या है डाउट करने का, देर इज नो कोरेसिव मशीनरी फॉर द एनफोर्समेंट ऑफ दी ड्यूटीज. ड्यूटीज़ तो मेंशन कर दी कॉन्स्टिट्यूशन में, बट नो वेयर इट्स रिटन इन द कॉन्स्टिट्यूशन कि अगर कोई पर्सन ये ड्यूटी फॉलो नहीं करता है तो क्या. तो कोई ऐसी अथॉरिटी नहीं बनाई गई है जो सिटीजन्स को ये ड्यूटीज़ फॉलो करवाए. तो ये एक कमी रह गई है हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ में. तो हेंस दे से दैट द चैप्टर ऑन ड्यूटीज़ विल रिमेन अ पायस होप. तो ये सिर्फ एक उम्मीद है, हाँ, फॉलो करवा तो करवाने की ज़बरदस्ती तो कहीं है ही नहीं ना.
till some more amendments and additions to Part 4A are made. तो according to these critics, अगर इन duties को सही तरीके से follow करवाना है तो बहुत ज़रूरी है कि कुछ changes और introduce किए जाएं. अब let's see what are these changes. Nothing can be got without paying price. हर चीज़ की कीमत चुकानी पड़ती है. If we want certain rights, we will have to perform certain duties also. अगर हमें कुछ अधिकार चाहिए तो उसके पहले हमें अपने कुछ कर्तव्य पूरे करने पड़ेंगे. Every right implies a duty. ये जितनी भी duties हमने पढ़ी है ना बच्चों, they are attached to one or the other right. हमारे 7 rights से जुड़ी हुई हैं. These duties make us not only good but also responsible citizens, है ना. तो हम ये कह सकते हैं, ये इम्पोर्टेंस पढ़ रहे हैं हम, है ना. दिस इज़ नॉट जस्टिफाइड, दिस इज़ इम्पोर्टेंस ऑफ ड्यूटीज़. हर राइट के साथ एक ड्यूटी जुड़ी हुई है और ये ड्यूटीज़ हमें सिर्फ ना अच्छे बट रिस्पॉन्सिबल सिटीजन्स भी बनाती है. फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैव पुट द फंडामेंटल राइट्स इन द राइट परस्पेक्टिव. क्योंकि दोनों आपस में जुड़े हुए हैं, राइट्स एंड ड्यूटीज़, तो राइट्स की इम्पोर्टेंस भी बढ़ गई है बिकॉज ऑफ दीज ड्यूटीज. दे हैव बैलेंस्ड वन थिंग विद द अदर, है ना. भाई एक ही तरफ अगर दबाव होता है, आप सीसॉ पे बैठे हो बच्चों, कभी झूला होता है सीसॉ गोइंग अप एंड डाउन, टू पीपल सिट इन फ्रंट ऑफ ईच अदर और वो ऊपर नीचे जाता है, व्हाट इज दैट नोन एज सीसॉ. तो बैलेंस करने के लिए क्या होता है, दोनों तरफ बराबर वेट होना चाहिए ना, वेइंग स्केल्स. तो ये राइट्स और ड्यूटीज वो वेट है. क्योंकि अगर सिर्फ राइट्स होंगे तो पलड़ा एक तरफ झुक जाएगा, तो उसको बैलेंस करने के लिए क्या दी गई हैं हमें, ड्यूटीज़ दी गई हैं. फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैव बीन एडेड टू मेक द सिटीजन्स पेट्रियोटिक, हमें देशभक्त बनाने के लिए, एंड मेक देम रियलाइज द इम्पॉर्टेंस ऑफ प्रोटेक्टिंग द सोवरेनिटी. सोवरेनिटी मीन्स फ्रीडम एंड इंटेग्रिटी ऑफ द कंट्री. ये ड्यूटीज़ हमें याद दिलाती हैं कि हमें हमारे देश को बचा के रखना है, अपनी फ्रीडम को रिस्पेक्ट करना है. हाँ, हमें बहुत और ज़्यादा देशभक्त बनाती हैं. फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैव बीन इनकॉर्पोरेटेड इन द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया. इन्हें क्यों शामिल किया गया है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में, टू प्रमोट द आइडिया ऑफ हार्मनी इन द लैंड ऑफ डाइवर्सिटीज एंड टू स्ट्रेंथन द नेशन. फंडामेंटल ड्यूटीज़ को क्यों इनकॉर्पोरेट किया गया है बच्चों हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ताकि लोगों के बीच में आपस में भाईचारा, हार्मनी, मिलकर रहना, मेल जोल बढ़ सके. क्योंकि हमारा लैंड तो लैंड ऑफ डाइवर्सिटीज़ है ना. इंडिया में हर चीज़ कितनी डाइवर्स है, तो लोग यहाँ पर मिलजुल कर रहें, प्यार से रहें, एक दूसरे के साथ रहें, इसलिए इन ड्यूटीज़ को कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है. एंड टू स्ट्रेंथन, हमारी कंट्री को और स्ट्रॉन्ग बनाए. एफर्ट्स मेड फॉर द मार्जिनलाइज्ड कम्युनिटीज टू रियलाइज देयर राइट्स. तो ये नेक्स्ट टाइम हम स्टार्ट करेंगे बच्चों. आई होप यू अंडरस्टूड व्हाट आर आवर फंडामेंटल ड्यूटीज एंड देयर इम्पॉर्टेंस. क्या इम्पॉर्टेंस है हमारी फंडामेंटल ड्यूटीज़ की. और जो ये नेक्स्ट टॉपिक है, जो हमने मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ याद है स्टार्टिंग में पढ़ा था, वो SC, ST, बैकवर्ड क्लासेस. हाँ, तो नेक्स्ट वील स्टडी कॉन्स्टिट्यूशन ने क्या कोशिश करी है कि ये जो मार्जिनलाइज कम्युनिटीज़ हैं उन्हें उनके प्रॉपर राइट्स मिल सके. बाय देन जस्ट गो थ्रू द वेरियस फंडामेंटल राइट्स, द फंडामेंटल ड्यूटीज़. क्योंकि एक राइट के साथ एक ड्यूटी जुड़ी हुई है और तभी ये बैलेंस क्रिएट करती हैं. जितने इम्पॉर्टेंट राइट्स हैं उतनी ही इम्पॉर्टेंट ड्यूटीज़ हैं. ओके, आई होप यू अंडरस्टूड. नेक्स्ट टाइम वील स्टार्ट विथ नेक्स्ट टॉपिक. टिल देन कीप रीडिंग.